हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी प्लेटफॉर्म पे। मैं हूं राम गोपाल और स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका स्टडी प्लेटफॉर्म पे। आप जानते हैं हमारी गेम्स एंड स्पोर्ट्स की सीरीज चल रही है जिसे हम कंप्लीट करने जा रहे हैं। तो कल जो हमारा ओलंपिक का एक छोटा सा पोर्शन रह गया था उसे मैं कंप्लीट कर दूंगा। उसके बाद हम विंटर सीरीज की पढ़ेंगे। विंटर ओलंपिक क्या है उसके बारे में जानेंगे, बहुत सारी जानकारियाँ जुटाएंगे विंटर ओलंपिक के बारे में। पहले ये जुड़ा नहीं था ओलंपिक से, कब जोड़ा गया और क्यों जोड़ा गया और जोड़ने में कितनी तकलीफें आई, कितने देशों ने विरोध किया, वो सब हम जानेंगे। चलो तो चलते हैं। जो हमारा पोर्शन छोटा हुआ था उसको हम कंप्लीट करते हैं। अभी हम जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक गेम्स थे हमारे, उसका छोटा सा भाग छूट गया था कल मेरा, तो मैं आपको वो करवा देता हूँ पहले। जो हमारे 31 में गेम्स हुआ था, यानी ब्राज़ील में हुआ था, ब्राज़ील है ना। तो ब्राज़ील में हुआ था, तो उसमें पहला स्थान की प्राप्त किसने किया था? अमेरिका ने। और 67वां स्थान किसने प्राप्त किया था? हमारे भारत में, भारत ने। ठीक है, भारत के साथ कौन सा देश था? मंगोलिया, मंगोलिया था ना, मंगोलिया था। तो इसमें मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि कुछ हमारे फैक्ट रह गए थे, वो बताने बहुत ज़रूरी हैं। वो एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही आवश्यक है ना। तो मैं आपको बता दूं कि जो एक ही ओलंपिक में सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक जीतने की जो रिकॉर्ड बनाया है वो माइकल फेल्प्स, जो अमेरिका के तैराकी हैं, है ना। एक के हैं तैराकी हैं, तैराकी। ठीक है, माइकल फेल्प्स एक अमेरिकी हैं, अमेरिकी नागरिक हैं और कौन से गेम से संबंध रखते हैं? तैराकी से। ठीक है। अब क्रिस्टिन ऑटो है जो जर्मनी की है, वो भी तैराकी है। ठीक है, महिला में जो क्रिस्टिन ऑटो है वो जर्मनी की है, तैराकी है, वो भी सबसे ज़्यादा पदक जीतने वाली महिला है। ठीक है, तो एक मैच में सबसे ज़्यादा पदक जीतने वाली महिला और पुरुष का नाम माइकल और क्रिस्टिन है। ठीक है, दोनों अमेरिका और जर्मनी से संबंध रखते हो, दोनों का संबंध किससे? तैराकी से। ठीक है, तो आप ध्यान रखिएगा इस बात को। और जो माइकल फेल्प्स हो उसको गोल्डन शार्क के नाम से भी जाना जाता है। अब गोल्डन शार्क के नाम से क्यों जाना जाता है? आप जानते हैं कि शार्क के सामने कोई भी चीज़ आ जाती है उसको खा लेती है। क्यों खा लेती है? क्योंकि वो दिन भर में इतनी भूखी रहती है, उसका पेट ही इतना बड़ा है कि भर नहीं पाता है, तो बहुत भूखी रहती है वो, कुछ भी मिल जाए उसको खा लेती है वो, तो हरदम भूखी रहती है ना। तो ये किसके भूखे थे? ये स्वर्ण के भूखे, गोल्ड मेडल, है ना। तो इन्होंने जितने मिले, इनके सामने जितने आए पूरे ही जीत लिए, तो इनका नाम क्या हो गया? गोल्डन शार्क। कहाँ के हैं? अमेरिका के, माइकल फेल्प्स। ठीक है। भारत की ओर से प्रथम व्यक्ति जिन्होंने ओलंपिक में भाग लिया, तो मैंने आपको बताया कि नॉर्मन जो ब्रिजार्ड थे ना, जी एंग्लो इंडियन थे। 1900 में जो पेरिस में हुआ था उसमें इन्होंने 2 रजत जीते थे। ठीक है, 2 रजत जीते थे। ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने भारत के ओर से ओलंपिक में भाग लिया था। एक अकेले खिलाड़ी थे जो दूसरे ओलंपिक में भाग लेने चले गए थे। ठीक है, वो जो भारत ने 1920 में ओलंपिक में भाग लिया। ठीक है, अब सम्मिलित रूप से कितने गए थे हमारे 1920 में? कुल टोटल 20 से ज़्यादा खिलाड़ी गए थे, मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है, पता करके बता दूंगा, लेकिन 20 से ज़्यादा खिलाड़ी गए थे। ठीक है, कब? 1920 में। तो आपसे पूछा जा सकता है कि भारत ने भाग कब लिया? 1920 में संयुक्त रूप से भाग लिया। पहले तो लिया था लेकिन एकल रूप से। कौन गए थे हमारे? एथलीट नॉर्मन पिजार्ड। ठीक है, और भारत ने संयुक्त रूप से भाग कब लिया? 1920 में। ठीक है, चलिए। ओलंपिक में भाग लेने वाली प्रथम भारतीय महिला मैरी लीला, मैरी लीला। और ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक विजेता कौन है? लरीना, लारीना। ठीक है, तो चलो चलते हैं अब हम। विंटर ओलंपिक क्या है? विंटर ओलंपिक, विंटर ओलंपिक नाम से ही पता चल रहा होगा कि जहाँ शीत, यानी कि जहाँ पर ठंडी ज़्यादा है, ठंडे देशों में, या फिर ठंडे देशों में ऐसा भी कह सकते हैं जहाँ पर बर्फ़ ढकी रहती है ना। क्योंकि ये जो शीतकालीन ओलंपिक होते हैं ये बर्फ़ पर खेले जाते हैं। कहाँ खेले जाते हैं? बर्फ़ पर खेले जाते हैं। इनमें टोटल
जो 2018 में गेम हुआ था, कहाँ हुआ था 2018 में गेम? प्योंगचांग में हुआ था, जो दक्षिण कोरिया का शहर है, ठीक है, उसमें हुआ था। उसमें टोटल 7 गेम थे, है ना। तो 7 गेम से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये का ये आइस गेम्स है, ठीक है। आइस गेम टोटल इसमें शामिल हुए थे, इसमें आइस हॉकी भी शामिल था। तो ये कहाँ कहाँ हुए थे? प्योंग चांग में, ठीक है। अब मैं बता दूं कि इनकी शुरुआत कहाँ से हुई। तो मैं बताना चाहता हूँ कि जो स्वीडन है, स्वीडन, ठीक है, स्वीडन देश है, ये स्कैंडिनेविया प्रायद्वीप पे है। कौन से प्रायद्वीप के है? स्कैंडिनेविया प्रायद्वीप पे है, जो यूरोप के नॉर्थ में है, ठीक है। यूरोप के कहाँ पे है? जैसे मैं बता दूं, ये यूरोप है, ठीक है, ये यूरोप बना है, ठीक है, ये यूरोप बना दिया। तो इधर नॉर्वे, स्वीडन, ये फिनलैंड, ठीक, ये नॉर्वे है, ये स्वीडन है, और ये फिनलैंड है, ठीक है, और ये डेनमार्क है। तो डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड और एक और है आइसलैंड, ये क्या कहलाते हैं? पांचों मिलके क्या कहलाते हैं? नार्डिक देश। क्योंकि ये नार्डिक के ये जो समुद्र है, ये समुद्र क्या कहलाता है? स्कैंडिनेविया, ठीक है। यूरोप के जो 3 देश हैं, ठीक है, यहाँ पे गेम आयोजित किया जाता था, इसे नार्डिक गेम्स के नाम से जाना जाता था। कौन सा नाम? नार्डिक गेम्स के नाम से। तो पूछा जाए कि पहले जो विंटर ओलंपिक था उसका पहला नाम क्या था, तो उसको पहले नाम के रूप में हमें क्या बता देना है? नार्डिक गेम्स। और नार्डिक गेम्स बनाने के लिए किसने अपने नार्डिक गेम्स का जो पितामह कहा जाता है ना, तो किसे कहा जाता है? तो एक विक्टर गुस्ताफ थे, विक्टर गुस्ताफ, है ना, विक्टर कहा जाता था, लेकिन अब नहीं कहा जाता। जब स्वीडन गेम्स था तब कहा जाता था विक्टर, है ना, विक्टर गुस्ताख, विक्टर गुस्ताख थे। इन्हें जो नार्डिक जो गेम्स थे उनका पितामह माना जाता है। लेकिन अब तो नार्डिक गेम्स है वो का में चेंज हो गया है, विंटर ओलंपिक में। जब विंटर ओलंपिक में आईओ जब विंटर ओलंपिक में आईओसी है, जो हमारी जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी है, इसने जब इसे जोड़ने का प्रयास किया, तो हमारे जो नार्डिक देश थे, नार्डिक देश जिसमें एक गेम्स खेला जाता था, उन्होंने क्या बोला था कि भाई हमारा गेम्स ख़त्म हो जाएगा, हमारे गेम्स में बहुत बड़ी हानि होगी। क्यों हानि होगी? क्योंकि वो लोग खेलते थे, उन्हीं लोगों ने इसको क्या किया था? बनाया था। तो बोल रहे थे यार हमारा बनाया हुआ गेम कहीं और खेला जाएगा, हमें नुकसान होगा, ये वो कोई देखने नहीं आएगा। तो फिर भी इसमें शामिल कर लिया गया। तो कहाँ खेला जाता था? स्वीडन, स्वीडन में खेला जाता था। कौन से नाम से? नार्डिक गेम्स के नाम से जाना जाता था, ठीक है। और पहला गेम्स कहाँ हुआ था, ये भी बहुत जरूरी है जानना, है ना। क्यों? क्योंकि पहला गेम पूछा जाता है, किसी का भी हो, पहला गेम कहाँ खेला गया था। तो पहला गेम था जो पेरिस में खेला गया था, नहीं पेरिस में नहीं है, जो फ्रांस का एक शहर है उसका नाम शायद, हाँ, चैमानिक्स है, नहीं, चैमानिक्स, चैमानिक्स है, ठीक है। क्या नाम है फ्रांस के उस शहर का? चैमानिक्स, ठीक है। चैमानिक्स उस फ्रांस के शहर का नाम है जिसमें प्रथम शीतकालीन यानी विंटर ओलंपिक्स आयोजित किए गए थे। कब किए गए थे? 1924 में। तो क्या बता दोगे आप? प्रथम ओलंपिक फ्रांस में आयोजित किए गए, कहाँ पे? क्या? चैमानिक्स में, ठीक है, 1924 में। तो पहले वहाँ आयोजित हो गए थे। अब चलते हैं अपने 2018 प्योंगचांग में, जो दक्षिण कोरिया में है ना, एक शहर था जहाँ पे एक गेम हुआ था। तो मेजबान शहर कौन सा हो गया? मेजबान शहर कौन सा हो गया? कौन हो गया? प्योंगचांग, दक्षिण कोरिया, है ना।
सिद्धांत क्या था? जुनून संयोजित, है ना, पेशन कनेक्टेड। भाग लेने वाले देश कितने थे टोटल? 92। 92 में अपना भारत भी था। भारत से कितने? 2 खिलाड़ी शामिल हुए थे। इंडिया से 2 खिलाड़ी शामिल हुए थे, है ना। इंडिया से कितने खिलाड़ी शामिल हुए थे? 2 खिलाड़ी गए थे। और जो फ्लैग होल्डर थे, यानी जो ध्वजा का रोहण किया था, वो कौन था? शिवा केशवन। ठीक है, कौन था? शिवा केशवन। शिवा केशवन, ठीक है, केशवन। तो जो फ्लैग होल्डर थे, फ्लैग होल्डर, फ्लैग होल्डर, होल्डर, ठीक है, वो कौन थे? शिवा केशवन। और टोटल कितने खिलाड़ियों ने भाग लिया था? तो मैं बता दूं कि हमारे ओलंपिक्स, जो विंटर ओलंपिक्स होते हैं, उसमें ज़्यादा खिलाड़ी भाग नहीं लेते हैं, क्योंकि उन गेम ही नहीं आता, उतना अच्छा प्रदर्शन नहीं करते। अब जो शिवा केशवन थे, वो 137वें नंबर पे आए थे। बताओ, कोई रैंक है आने की? 137, 92 देशों में। हाँ भाई, 92, 91 भी रैंक आ जाती तो हम कहते चलो बढ़िया है भाई, 92 देशों में 91 रैंक आई। लेकिन 131 में फिर भी अच्छा प्रदर्शन किया हमारे खिलाड़ियों ने, बहुत सारे खिलाड़ी। ठीक है, 2 खिलाड़ी गए थे, दोनों ने अच्छा प्रदर्शन किया। पदक लाने में कोई शामिल नहीं है। तो जो मेजबान शहर है कौन था? प्योंगचांग। सिद्धांत क्या था? जुनून संयोजक। और भाग लेने वाले देश कितने थे? 92। और खिलाड़ी टोटल कितने गए थे? मैं तो 2920 खिलाड़ी गए थे, है ना। और गेम्स कितने आयोजित किए गए थे? 7 खेलों में 102 आयोजन किए गए थे। ठीक है, हाँ। और आधिकारिक जो उद्घाटन किया था, मून जे इन ने किया था। ठीक है, किसने किया था? मून जे इन। कहाँ के राष्ट्रपति हैं? दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति हैं। ठीक है, अब आपको कमेंट बॉक्स में दक्षिण कोरिया की राजधानी का नाम बताना है कि उसकी राजधानी क्या है। ठीक है, और स्टेडियम क्या था? स्टेडियम प्योंगचांग ओलंपिक स्टेडियम था, तो जो दक्षिण कोरिया के प्योंगचांग शहर में स्थित है। ठीक है, अब एक मेन क्वेश्चन है, जो हमारी मलेशिया है, मलेशिया, नाइजीरिया, सिंगापुर, और ये और इक्वाडोर, कोसोवे भी है। इक्वाडोर, कोसोवे, मलेशिया, नाइजीरिया, सिंगापुर, ये 5 देश हैं। 6 देश थे, 6 देश थे टोटल। कितने भाग लिए थे? 6 देशों ने पहली बार भाग लिया था, जिसमें से 5 का नाम तो आप यहाँ देख रहे हैं। ठीक है, कौन कौन से थे? इक्वाडोर, कोसावे, मलेशिया, नाइजीरिया, सिंगापुर। ठीक है, इन्होंने पहली बार विंटर ओलंपिक में भाग लिया था। ठीक है, भारत भी इस खेल में शामिल हुआ था, 2 खिलाड़ी के साथ शामिल हुआ था। ठीक है, फ्लैग होल्डर कौन थे? मैंने आपको बता दिया है, शिवा केशवन। शुभांकर क्या था? हाँ, मेन बात तो शुभांकर है। इस गेम का शुभांकर क्या था? तो शुभांकर बता दें, एक सोहरोंग था, एक सफ़ेद बाघ था। सोरोंग, सोरोंग एक सफ़ेद बाघ था। बंदावी एक एशियाई कालू भालू था। ठीक है, कौन कौन था? सुबह, बंदावी एक एशियाई काला भालू था। सोरोंग एक सफ़ेद बाघ था। ठीक है, कौन था? सफ़ेद बाघ, सोरोंग। तो अब पदक तालिका पे बात करते हैं। पदक तालिका में कौन सबसे आगे था? तो मैं बता दूं, नॉर्वे सबसे आगे था। नंबर 1 पे कौन था? नॉर्वे। ठीक है, नॉर्वे। नंबर 2 पे था जर्मनी। ठीक है, नॉर्वे ने पदक कितने जीते? टोटल 39, है ना। और जर्मनी ने कितने जीते? 31। और कनाडा तीसरे नंबर पे था। कनाडा तीसरे नंबर पर था, 29 पदक जीत कर। ठीक है, तो नॉर्वे ने कितने जीते? 39। और जर्मनी ने कितने जीते? 31। और कनाडा ने कितने जीते? 29। ठीक है, तो नॉर्वे नंबर 1, जर्मनी दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे कनाडा। आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चौथे नंबर पे यूएसए 23 पदक के साथ, है ना। चौथे नंबर पे यूएसए यानी कि अमेरिका था, 23 पदक के साथ। ठीक है, और नीदरलैंड था। नीदरलैंड कितने नंबर पे था? 20 पे। ठीक है, सॉरी, 5वें नंबर पर था, 20 पदक जीत करके। 20 पदक जीत करके 5वें नंबर पर था। तो चलिए, जानकारी इतनी बहुत है अपने लिए।
एग्जाम के दृष्टिकोण से, नहीं तो नॉलेज तो इसका बहुत बड़ा है। अभी मैं इतिहास पढ़ा दूं तो इसके बारे में बहुत बड़ा इतिहास है, लेकिन वो क्या काम का हमारे। चलो, इतनी ही जानकारी बहुत बहुत है हमारे लिए एग्जाम के दृष्टिकोण से। ठीक है, तो चलता हूँ, बाय बाय, टाटा, सी यू, ख्याल रखना अपना।